हाय फ्रेंड, जैसा कि आप देख रहे हो बहुत सारे आज पंखे आए हुए हैं उमस के कारण, क्योंकि किसी में शॉर्टिंग की प्रॉब्लम है तो किसी में वायरिंग की प्रॉब्लम है, किसी में किसी चीज़ की प्रॉब्लम है। तो जैसा कि एक पंखे की हम वीडियो बना के आपको दिखाने वाले हैं। 36 इंच का सीलिंग फ़ैन है और बहुत हाई स्पीड में चलता है। तो देखिए इसमें हुआ क्या है कि इसकी नीचे की वायरिंग जाम है और ऊपर की वायरिंग सूखी चल रही थी। इस वजह से ये बहुत तेज़ आवाज़ कर रहा था, खिर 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 ऐसी आवाज़ आ रही थी। तो इसको हम रिपेयर करेंगे और सर्विस करके फिर इनको देंगे, क्योंकि इनका सर्विस करवाना बहुत ज़रूरी था। ये सर्विस ना करवाते तो ये देख सकते हैं इसकी कॉइल जो है हीट हो रही थी, हीट होकर ख़राब हो जाती, जल जाती। तो देखिए ये ढक्कन सहित घूम रहा है, स्टेटर घूमना चाहिए तो ढक्कन सहित घूम रहा था। देख सकते हैं इसकी वायरिंग कैसी, इसकी ग्रीस अंदर की पूरी जली पड़ी है। ये देखिए पास में हम दिखा रहे हैं आपको, देखिए पूरी ग्रीस काली पड़ गई है। तो इसमें ऑयल और ग्रीसिंग करने से कोई फ़ायदा नहीं होगा, इसकी वायरिंग ही चेंज करनी पड़ेगी। तो हम पुलर के माध्यम से इसकी वायरिंग निकालेंगे और इसमें नई वायरिंग लगाएंगे, तब जाके ये ओके होगा। तो आप देख सकते हैं, और इसमें जो है ग्रीस करना पड़ेगा, ग्रीस करेंगे तब जाके ये सही चलेगा। देख सकते हैं पुलर लिए हैं अब हम, और ये वायरिंग जो रखी हुई है देख सकते हैं हमारे पास 6202 6201, जो कि दोनों वायरिंग लगाएंगे। तो ये देखिए अब नीचे की वायरिंग 6201 कूलर से हम इसको खोलेंगे और खोल करके नई वायरिंग लगाएंगे। तो आसानी से खुल गया। इसमें पहले थोड़ा आपको थिनर वगैरह डाल देना है ताकि आसानी से खुल जाए, नहीं तो कड़क वायरिंग क्या है इतना जल्दी खुलती नहीं है। देखिए खुल गई है वायरिंग और ये हम नई वायरिंग लगाएंगे 6201, और लगाने के बाद फिर इसकी देखेंगे कि कोई आवाज़ तो नहीं, क्योंकि वायरिंग जब चेंज हो जाएगी तो कोई आवाज़ नहीं आएगी और पंखा रेडी हो जाएगा। तो देखिए हमने इसमें वायरिंग लगा दिया हूँ नई। अब देखिए एकदम कितना एकदम फ्री चल रहा है, स्टेटर घूम रहा है, आपको नज़र आ रहा होगा। और इसमें जो है तो अभी ग्रीस कर देता हूँ, अभी ग्रीस ऑयल कर दिया हूँ, क्योंकि आवाज़ नहीं आएगी, क्योंकि वायरिंग इनका पहले से फ्री था, खाली आवाज़ कर रहा था, सूखी चल रही थी ना, ग्रीस नहीं थी इस वजह से। तो देखिए इसका ढक्कन हम फिट करेंगे और ढक्कन फिट करने के बाद फिर इसकी टेस्टिंग करेंगे वायरिंग की कि स्टार्टिंग रनिंग दोनों ओके है, शॉर्टिंग वोटिंग तो नहीं है। नहीं तो बाद में फिट करने के बाद फिर इसके तो पेपर झड़ने लगते हैं, इसीलिए पहले चेक करना होता है। तो एक बार इसको अच्छी तरह से टाइट कर देते हैं। और टाइट आपको कैसे करना है, स्टेटर को थोड़ा घुमा घुमा के ऐसे, ताकि पंखा जाम ना हो, नहीं तो कहीं से खच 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 ऐसे हो जाएगा। तो आपको सारे जो 3 पेंच होते हैं तीनों को थोड़ा थोड़ा आगे वो करना पड़ता है, टाइट करना पड़ता है ढीला कर करके। अब देखिए स्टेटर की हम जो स्टार्टिंग रनिंग में चेक कर रहे हैं कि वायरिंग सही है कि नहीं। तो ओके है, कोई दिक्कत नहीं, कोई शॉर्टिंग नहीं, कोई इसमें शॉर्टिंग नहीं, कोई प्रॉब्लम नहीं। स्टेटर को भी हमने चेक कर लिया है। तो ऐसे आपको चेक करवा लेना है अच्छी तरह से। तो देखिए दोस्तों कितनी अच्छी तरीके से सर्विस हो गई है इसकी, और ओके चल रहा है, कोई दिक्कत नहीं है, एकदम फ्री। तो यदि हमारे चैनल पर पहली बार यदि आप नए हो, वीडियो देख रहे हो, तो प्लीज़ कमेंट करना और चैनल को सब्सक्राइब करना और लाइक करके शेयर भी करना, ताकि हमें भी पता लगे और आपको हम नई से नई इन्फॉर्मेशन देते रहें।